तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एलिफेंटा के सेकंड ब्लॉग में। और इसमें हम लोग बोट से उतरने के बाद मिनी ट्रेन में बैठ के एलिफेंटा जाएंगे। तो चूँकि पब्लिक बहुत थी और एक बार पूरा मिनी ट्रेन फुल हो गई, अब सेकंड टाइम में हम लोग बैठ के जा रहे हैं। और ज़्यादा दूर नहीं है, 2 किलोमीटर है। कुछ लोग पैदल भी चले जाते हैं, 2 से भी कम ही है। ये देखो कुछ लोग पैदल जा रहे हैं। और फाइनली हम लोग पहुंच भी गए और अब चढ़ाई शुरू करेंगे। पहाड़ी के ऊपर चढ़ाई है और वहां जाने के बाद गुफा है। और रास्ते में ये सब देखिए स्टॉल्स लगे हुए हैं। और हम लोग अभी आ गए हैं टिकट विंडो के पास। यहाँ पे बहुत भीड़ है और दरअसल सर्वर का प्रॉब्लम यहाँ होता है, नेटवर्क नहीं चलता है। कितने का है टिकट? स्कैनर उधर है, नहीं हो रहा है उधर पेमेंट नहीं हो रहा है, फिर कैसे टिकट मिलेगा? काउंटर खोले नहीं है अभी। ओह कर रहे हो कितना कर रहे हो? लाइन इधर से लगाना पड़ेगा। अभी कोई लाइन तो कितने का है टिकट? 40 रुपये भारतीय नागरिक और 40 रुपये बिन्स्टेक एंड शाक नागरिक, विदेशी नागरिक 600 रुपये। सही जा रहे हो दोस्त। No, I have no iPhone. What should I do? और फाइनली मैंने भी लाइन लगा ही लिया है टिकट के लिए। अब टिकट यहाँ से लिए और फिर उसके बाद हम लोग सीधा अंदर के लिए चल दिए। और देखिए यहाँ तो ये बाहर से पब्लिक ऐसे आ रही है और ऐसे गुफा में। अब यहाँ पे मेन चीज़ जो देखने के लिए चित्रकारी है, यही सब देखने के लिए पब्लिक आती है। और ये पहाड़ में है, ये पुरानी कला है और ये सब मूर्तियाँ बहुत पुराने ज़माने की हैं, इसके लिए टूट भी चुकी हैं और कुछ बची हुई हैं। ये खंडहर के अंदर है, ये गुफा उसी में सब बना हुआ है। यहाँ पे देश विदेश और यह मूर्ति देख करके ऐसा लग रहा है कि ये हनुमान जी की प्रतिमा है। अब ये पत्थर इसका टूट चुका है, पुराना है इसके लिए। और यहाँ लोग सेल्फी वीडियो सब कुछ करते हैं, खूब मज़े से घूमते टहलते हैं, अच्छा समय बीतता है। और यहाँ ठंड भी बहुत अच्छा है, मतलब धूप में भी मौसम एकदम अच्छा रहता है। गर्मी के टाइम में बहुत ही आनंददायक जगह है। आप ज़रूर आइए कभी घूमने के लिए। और शंकर जी की विभिन्न तरीके की मूर्तियां यहाँ दिखने मिलेंगी। देखिए ये भी शंकर जी की एक प्रतिमा है। और अब उस टाइम के लोगों ने जाने क्या दिमाग लगाया है, बनाया है भाई। जो कला है उसका सम्मान करते हैं लोग और यहाँ आते हैं, देखते हैं। कहा जा रहा है कि जब पुर्तगाली लोग यहाँ आए थे पहली बार और उन्होंने कोई हाथी की प्रतिमा देखी थी पहले, और उसी वजह से इसका नाम एलिफेंटा रखा गया था, एलिफेंटा गुफा। और बाकी मेनली तो शिव जी की ही मूर्तियाँ यहाँ ज़्यादा हैं, उन्हीं की प्रतिमाओं पे आधारित ये जगह बनी हुई है। त्रिमूर्ति की विशाल प्रतिमा जिसमें भगवान शिव को 3 रूपों में दिखाया गया है, सृजनकर्ता, पालनकर्ता और संहारकर्ता। इन सभी मूर्तियों को पत्थर काट करके बनाया गया है, कोई सीमेंट जोड़ नहीं है, इसीलिए ये मूर्तियाँ अभी टूट रही हैं। और अभी सरकार ने कुछ पिलर वगैरह भी लगाए हैं क्योंकि गुफा आगे बनी रहे। घूमते घूमते एक ऐसी जगह पहुंच गए जहां पे देखो अमित भाई हमारे ओम डर गए रे। और फिर उसके बाद ये एक ऐसी गुफा दिखी हमको लास्ट में जहाँ पे ये गुफा गिर चुकी है। यहाँ भी अंदर गुफा में सब बना हुआ था, टूटने के बाद इसको बंद कर दिया गया है। और फाइनली हम लोग आ गए हैं
नाश्ता करने के लिए। ये लास्ट में ही है, गुफा के सबसे अंतिम छोर में है ये। फिर हम लोग लौटे। अब रिटर्न उतरने के लिए हम लोग देखो भाग रहे, दौड़ रहे हैं चारों तरफ से। देख रहे स्टॉल्स भी लगे हुए हैं और वो सब देखते देखते हम लोग अब नीचे जा रहे हैं, बोट करेंगे। फेरी में बैठ करके रिटर्न हम लोग वापस जाएंगे। तो आप लोगों को हमारे इस ब्लॉग में आके कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और देखिए कैसे अभी भी लोग आ रहे हैं, ऊपर चढ़ने के लिए तैयारी करके जा रहे हैं। देखो ये लोग। फिर हम लोग आ गए वापस मिनी ट्रेन में, क्योंकि ये तो टिकट दोनों साइड के ले लेते हैं भाई साहब, तो पैसा वसूल तो करना ही पड़ेगा। और हम लोग पूरा पैसा वसूल किए, पूरा मज़ा लिए मिनी ट्रेन का। और फिर वहाँ से आने के बाद हम लोग फेरी में बैठेंगे। और ये देखिए फेरी में वापस बोट में बैठे हुए हैं सब लोग। जो सुबह सुबह गए थे वो लोग सब रिटर्न जा रहे हैं, कुछ लोग अभी वापस वहाँ पहुँच भी रहे हैं। देखिए हम लोग गेटवे इंडिया के पास आ गए। पूरे 1 घंटे का सफ़र था, हम लोग रास्ते में सो भी गए थे। फिर अभी हम लोग यहाँ से निकल गए हैं अब। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट ज़रूर करें।